Hello everyone. In this session, we are going to discuss the concept of memory management. Before going to discuss the concept of memory management, first of all, we discuss the concept which will help in order to understand how the operating system manages memory. These are the some basic questions which we want to cover in this session. Why we need a memory? Memory requirement in terms of price, their access time, their cost. Concept of memory hierarchy, why we need a memory hierarchy. Without memory hierarchy, can computer system work or not? If yes, and what is the performance of the system and so on, and why we need a locality of reference and what is the locality of reference. First of all, we have to discuss these fundamental questions, and when we know these fundamental questions, then we are able to get the concept in very clear perspective. The first question is basically why we need a memory. The computer system is basically a collection of CPU plus memory. Without memory, CPU cannot execute anything, and if the CPU is not available, then memory is nothing without the CPU. अगर CPU नहीं है, processing unit ही नहीं है, तो कितना भी data store कर लीजिए, अब उसको execute नहीं करा सकते. इसी तरीके से कि अगर आपके पास CPU नहीं है, तो जितना भी memory आप ले लीजिए, तो आप उसको execute नहीं करा सकते. ठीक है, तो दीज आर द टू कंपोनेंट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ एनी कंप्यूटर सिस्टम, सीपीयू प्लस मेमोरी. एंड दैट इटसेल्फ स्टेट दैट व्हाई वी नीड अ मेमोरी, दैट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ मेमोरी. मतलब अगर मेमोरी नहीं है तो आप किसी भी काम को एग्जीक्यूट नहीं कर सकते. ठीक, इन ओल्ड कंप्यूटर देर इज ओनली वन मेमोरी कंसेप्ट, दैट इज कॉल्ड द मेमोरी. दैट्स व्हाई वहां पर द सिस्टम स्पीड से रिलेटिव इसके परफॉर्मेंस की बहुत ज्यादा स्लो थी. ठीक है, बिकॉज द speed of the CPU is high because CPU is basically a digital devices. When we talk about the memory, so memory का जो access time है, जो उसकी speed होती है, वो basically slow होती है. That means जो IO operation होते हैं, वो वहाँ पर बड़ी slow तरीके से काम करते हैं. तो उनको cover up करने के लिए basically in modern computer हम dual memory के concept को लेके आते हैं. यहाँ पर हम दो memory type करते हैं. First memory is called the main memory, second memory is called the secondary memory. Okay. The second requirement topic which we discuss here is memory requirement in terms of size, access time and cost. Memory का size क्या होना चाहिए, access time क्या होना चाहिए, इसकी cost क्या होनी चाहिए. When we talk about the size of memory, we need a large memory because in today's scenario the processors are very high in size, so need a huge amount of memory. ठीक, but when we talk about the access time, हम access time हमारा slow होना चाहिए, यानी कि हमारी access fast होनी चाहिए. Memory should be responsive. As we request some data, the data will be available as fast as possible. So memory की access time fast होनी चाहिए. When we talk about the cost, तो हम cost भी चाहते हैं कि memory की कम. Simple, किसी एक memory से ही सारी की सारी requirement को fulfill नहीं किया जा सकता. अगर आपके पास सिर्फ एक ही memory लगा हुआ, आप चाहो उसका size भी ज़्यादा हो जाए, उसका cost भी कम हो जाए, है ना, उसका access time भी कम हो जाए, तो ये possible नहीं है. Because why? Size and access time are contradictory to each other. That means कि अगर size memory का ज़्यादा है, memory का size ज़्यादा होने का मतलब है कि search space बहुत ज़्यादा है. जब search space बहुत ज़्यादा होगा, तो वो data को access करने में time ज़्यादा लगेगा. तो इसके मतलब अगर size बहुत ज़्यादा होगा, तो access time इसका क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा, access करने में ज़्यादा time लगेगा. और हम चाहते हैं access time कम होना, तो इस वजह से किसी एक memory से ये तो possible नहीं हो पाएगा कि उसका साइज भी ज़्यादा हो और उसका access time भी कम हो. That's why we need a hierarchy of memory. So there are two reasons why we need a hierarchy of memory. पहला तो कि memory की सारी requirement एक memory से पूरी नहीं हो पाएंगी, that's why we need it. और दूसरा ये है कि CPU की speed fast है और IO की speed slow होती है. इन दोनों को cover करने के लिए, match करने के लिए, तो make a synchronization, we need a hierarchy of memory. When we talk about the hierarchy of memory, CPU plus cache memory plus main memory plus secondary memory. The size of the secondary memory is high as compared to the main memory and cache memory. The size of the cache memory is low as compared to main memory. यानी कि अगर size की बात करें, तो सबसे ज़्यादा size secondary storage का होगा, उससे कम main का, उससे भी कम cache का होगा. When we talk about access time, the access time are fast in cache memory. As compared to main memory, as compared to secondary memory. यानी कि access time के terms में
या कैश ज्यादा फास्ट होगा. वन यू टॉक अबाउट द कॉस्ट, तो कॉस्ट के टर्म्स में सेकेंडरी स्टोरेज कम होगी और सेकेंडरी स्टोरेज मेन मेमोरी की कॉस्ट ज्यादा होगी और कैश की कॉस्ट और ज्यादा होगी. तो अगर हम चाहते हैं कि मेमोरी का साइज ज्यादा हो तो वो रिक्वायरमेंट हमारी सेकेंडरी स्टोरेज से पूरी हो जाएगी. हम चाहते हैं कि एक्सेस टाइम फास्ट हो तो कैश से या मेन मेमोरी से रिक्वायरमेंट हो जाएगी. हम चाहते हैं कॉस्ट कम हो ताकि हम ज्यादा डेटा स्टोर कर पाए, वो रिक्वायरमेंट भी हमारी सेकेंडरी स्टोरेज से पूरी हो पाए. तो ये सारी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए वी नीड अ डिफरेंट टाइप ऑफ मेमोरी, नॉट अ सेम मेमोरी वी कैन अचीव ऑल द मेमोरी रिक्वायरमेंट. दैट द फर्स्ट रीजन वाई वी नीड अ मेमोरी हियर एस पी. द सेकेंड रीजन इज दैट टू मेक अ सिंक्रोनाइजेशन बिटवीन द स्पीड ऑफ सीपीयू और अ आईओ ऑपरेशन. व्हाट इज द कंसेप्ट ऑफ लोकेलिटी ऑफ ऑप्शन. देखिए नॉर्मली जब भी सीपीयू को किसी चीज को एग्जीक्यूट करना होता है तो वो सबसे पहले मेन मेमोरी में देखता है. अगर मेन मेमोरी में मिल गई तो उसको बोलते हैं रैम हिट. अगर वहां पर मिल जाता है डेटा तो ठीक है, अगर नहीं मिलता है तो वो बेसिकली सेकेंडरी स्टोरेज से लेके आए. नॉर्मली अगर हम बात करें तो जब हमारे पास सिंगल मेमोरी कंसेप्ट था यानी कि मेन मेमोरी थी ही नहीं, कैश थी ही नहीं, तब डायरेक्ट सीपीयू सेकेंडरी स्टोरेज से ही कम्युनिकेट करता था. यानी कि डेटा जो एक्चुअल स्टोर होता है वो बेसिकली सेकेंडरी स्टोरेज में ही स्टोर होता है. फॉर गेट द स्पीड गुड परफॉर्मेंस ऑफ अवर सिस्टम हम रैम को लेके आते हैं. तो जो डेटा अभी भी जो स्टोर है वो सेकेंडरी स्टोरेज में ही है, वहाँ पे डेटा को हम लोग फेच करके ला रहे हैं मेन मेमोरी में ताकि हम सीपीयू को कम टाइम में डेटा को प्रोवाइड कर सकें. ठीक है, तो जो डेटा सेकेंडरी स्टोरेज में है सेम डेटा को हमको लोकली अवेल कराना पड़ता है मेन मेमोरी में, और वही सेम डेटा को हमको अवेल कराना पड़ता है कैश मेमोरी में. और ये ऑर्डर चलता रहता है ताकि हम अपने सीपीयू को फास्ट कर सके, उसकी सीपीयू की स्पीड को फास्ट कर सके. तो डेटा को लोकली हर जगह पर आपको अवेल कराना पड़ेगा, उसके रेफरेंसेस को हर जगह शो कराना पड़ेगा. दैट कंसेप्ट इज कॉल्ड द लोकेलिटी ऑफ. ठीक है, आई थिंक आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी. हमने अभी तक का दो तीन बेसिक कंसेप्ट डिस्कस किए, व्हाई वी नीड मेमोरी, व्हाट इज द रिक्वायरमेंट इन टर्म्स ऑफ साइज, एक्सेस टाइम एंड कॉस्ट, एंड द सेकंड इज द मेमोरी हायरार्की, व्हाई वी नीड अ मेमोरी हायरार्की, वी गिव द टू रीजन व्हाई वी नीड अ मेमोरी हायरार्की, एंड वी ऑल्सो डिस्कस अबाउट द लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस, व्हाट इज द कंसेप्ट ऑफ लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस. विद द हेल्प ऑफ लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस इट इज पॉसिबल टू इम्प्लीमेंट सच टाइप ऑफ आर्किटेक्चर. But after discussing about the above mentioned logic, now we have to discuss about what is the duties of operating system regarding the memory management. यानी कि operating system के क्या-क्या duties हैं memory management के respect में. The first question is how operating system allocate the memory. The second question is how operating system reallocate the memory. यानी कि memory को कहाँ allocate करना है, कैसे allocate करना है, जब उसका काम खत्म हो जाए उसको reallocate कैसे करना है. These are the duty of operating system. This is the third one is how operating system identifies which track of memory is basically empty or free. यानी कि कौन सा track अभी available है जहाँ पर हम process को store करा सकते हैं, या process execute कर गई है तो कौन सा दूसरा process वहाँ पर आएगा कि नहीं आएगा. These type of decision is basically taken by the operating system in terms of memory management. Another important duty of operating system is to make a partition or a hole in a मेन मेमोरी. जैसे कि हमको पता है कि मल्टी प्रोग्राम एनवायरनमेंट में या मल्टी प्रोग्रामिंग में बहुत सारे प्रोग्राम हमारे सेकेंडरी स्टोरेज में होते हैं, तो वो सेकेंडरी स्टोरेज के जिस लोकेशन पर होते हैं उनको हम लोग पार्टीशन बोलते हैं या होल्स बोलते हैं. वो पार्टीशन कैसे बनेंगे, फिक्स साइज के पार्टीशन होंगे कि वेरिएबल साइज के पार्टीशन होंगे, ये सारे का सारा डिसाइड करने का काम ऑपरेटिंग सिस्टम का है ना. या हमारे जो प्रोसेसर इन लोकेशन पर अवेलेबल हैं रैम के अंदर वो कंटिन्यूस फैशन में अवेलेबल है कि नॉन कंटिन्यूस फैशन में अवेलेबल है, ये सारा का सारा डिसीजन ऑपरेटिंग सिस्टम. ठीक है, हम लोग फर्दर डिस्कस करते हैं द कंसेप्ट ऑफ लॉजिकल वर्सेस फिजिकल एड्रेस. यानी कि व्हाट इज द लॉजिकल एड्रेस एंड व्हाट आर द फिजिकल एड्रेस, है ना. जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया कि सीपीयू को कम्युनिकेट करना होता है डायरेक्ट मेमोरी से. इट मे बी उसको ये नहीं पता कि वो मेन मेमोरी से कम्युनिकेट कर रहा है कि वो कैश से कम्युनिकेट कर रहा है, उसको सिर्फ मेमोरी से कम्युनिकेट करना है. इट मे बी सेकेंडरी स्टोरेज जैसे कि सीपीयू पहले भी काम करती है. वो तो हमने सिस्टम की स्पीड को फास्ट करने के लिए हायरार्की ऑफ मेमोरी के कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया है, तो हमको उसके हिसाब से अपने हार्डवेयर को भी चेंज करना पड़ेगा. नॉर्मली सीपीयू विल जनरेट द लॉजिकल एड्रेस. व्हाई इट जनरेट द लॉजिकल एड्रेस, देखिए इसको समझने के लिए आपको ये समझना होगा. सपोज कोई प्रोग्राम है, उस प्रोग्राम के अंदर 100 इंस्ट्रक्शन लिखे हैं उन्हें, I0 से लेके I100 तक, है ना. तो I0, I1, I2, I3, I20, I21, I23 up to I100, है ना.
नॉर्मली जो प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन होता है सीपीयू तो वो सिक्वेंशियल इन नेचर होता है, यानी कि पहले एक इंस्ट्रक्शन एक्सिक्यूट करेगा, फिर दूसरा इंस्ट्रक्शन, फिर तीसरा इंस्ट्रक्शन। सपोज अगर कोई इंस्ट्रक्शन नंबर 20 एक्सिक्यूट कर रहा है तो उसके बाद कौन सा इंस्ट्रक्शन होगा, ये नॉर्मली सीपीयू को पता, सिस्टम को पता होगा विद द हेल्प ऑफ प्रोग्राम काउंटर कि 21 वाला इंस्ट्रक्शन नेक्स्ट एग्जीक्यूट होने वाला है। ठीक है, तो बेसिकली सीपीयू क्या करता है, सीपीयू लॉजिकल एड्रेस जनरेट करेगा, यानी कि वो एड्रेस बताएगा कि आप 21 के बाद 21 वाले इंस्ट्रक्शन में जो डेटा है उसको लेके आइए ताकि उसको एग्जीक्यूट कर पाएं। तो सीपीयू जनरेट करता है लॉजिकल एड्रेसेस, एड्रेसेस मतलब रेफरेंसेस जनरेट करता है कि उस रेफरेंस पे जाइए और डेटा को फेच करके लाइए। ठीक है, तो सीपीयू नॉर्मली जो लॉजिकल एड्रेस जनरेट करता है वो सेकेंडरी स्टोरेज के लिए ही जनरेट करता है। ठीक, बट हम कुछ इस तरीके से गेम खेलते हैं कि वो डेटा को हम सबसे पहले रैम के अंदर चेक करते हैं, अगर रैम में मिल गया तब तो ठीक, अगर नहीं मिला देन हम जाएंगे उसको सेकेंडरी स्टोरेज से लेके आएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो लॉजिकल एड्रेस जनरेट सीपीयू जनरेट करता है उसको लॉजिकल एड्रेस बोलते हैं, उस लॉजिकल एड्रेस को हम लोग फिजिकल एड्रेस में कन्वर्ट करते हैं, क्योंकि हमने क्या कर रखा है कि सेकेंडरी स्टोरेज से डेटा को स्टोर कर रखा है कहाँ पर, रैम के अंदर, है ना। तो बेसिकली फिजिकल एड्रेसेस कहाँ होंगे, वो रैम के अंदर होंगे, यानी रैम के अंदर जितने भी एड्रेसेस होते हैं वो फिजिकल एड्रेस होंगे, सीपीयू जो जनरेट करेगा वो लॉजिकल एड्रेस होंगे, हमको उन लॉजिकल एड्रेस को फिजिकल एड्रेस से करना पड़ेगा मैप, उसकी मैपिंग हम लोग करते हैं विद द हेल्प ऑफ रीलोकेशन रजिस्टर से, जिसको एड्रेस ट्रांसलेशन भी बोलते हैं, यानी कि एक एड्रेस को ट्रांसलेट करके दूसरे में लेके आएंगे। सपोज करिए सीपीयू में I-20 वाले इंस्ट्रक्शन को एक्सिक्यूट करते करते कर रहा था, उसके बाद उसको I-21 वाले इंस्ट्रक्शन को चाहिए था, तो I-21 वाले इंस्ट्रक्शन का वो लॉजिकल एड्रेस जनरेट करेगा कि I-21 वाला इंस्ट्रक्शन है कहाँ, तो वो उसके लिए लॉजिकल एड्रेस जनरेट करता है 25, यानी कि वो देखा जाए तो जो सेकेंडरी स्टोरेज का 25 वाला लोकेशन होगा वहाँ पर वो एड्रेस होगा और वहाँ से डेटा को हमको ला के देना पड़ेगा सीपीयू को, क्योंकि हमने क्या कर रखा है उस 25 वाले एड्रेस को ऑलरेडी रैम के अंदर लाएं ताकि सीपीयू की स्पीड को फास्ट कर सकें, सिस्टम की परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकें। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमको डायरेक्ट सीपीयू से हम तो सेकेंडरी स्टोरेज में न जा करके हमको फिजिकल स्टोरेज में रैम के अंदर पहले इसको सर्च करना पड़ेगा। तो हम कैसे सर्च करेंगे, लॉजिकल एड्रेस जनरेटेड बाय द सीपीयू 25 इज रीलोकेटेड विद द हेल्प ऑफ दिस एड्रेस ट्रांसलेशन रजिस्टर, इसमें हम ऐड करेंगे 100 + 25 = 125, यानी कि 125 वाली जो लोकेशन होगी वहाँ पर इंस्ट्रक्शन नंबर 1 I-21 स्टोर होगा। तो हम उस लोकेशन पर जाएंगे और उस इंस्ट्रक्शन को लेके सीपीयू को प्रोवाइड कर देंगे ताकि सीपीयू एक्सचेंज कर सके। उसके बाद सीपीयू नेक्स्ट लॉजिकल एड्रेस जनरेट करेगा, कब तक लॉजिकल एड्रेस जनरेट करता रहेगा, जब तक उसके I-100 इंस्ट्रक्शन कम्प्लीट ना हो जाए, है ना। तो ये कंसेप्ट है एड्रेस मैपिंग का, फ्रॉम लॉजिकल एड्रेस टू फिजिकल एड्रेस, है ना। आया वर्षन में ड्यू टू द लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस ये पॉसिबल हो पाता है कि हम लोग लॉजिकल एड्रेस को मेन मेमोरी में सर्च करें ना कि डायरेक्ट सेकेंडरी स्टोरेज में। अगर हमें मेन मेमोरी में नहीं मिलेगा देन हम सेकेंडरी स्टोरेज में जाके सर्च करेंगे। ठीक है, सिंस सीपीयू जनरेट द लॉजिकल एड्रेस रिगरसली, सो द कलेक्शन ऑफ द लॉजिकल एड्रेसेस इज कॉल्ड द लॉजिकल एड्रेस स्पेस एंड द कलेक्शन ऑफ द फिजिकल एड्रेसेस इज कॉल्ड द फिजिकल एड्रेस स्पेस। तो यहाँ पर लॉजिकल एड्रेसेस का जो कलेक्शन होगा उसको हम लोग लॉजिकल एड्रेस स्पेस बोलेंगे, जो बेसिकली फिजिकल एड्रेस का जो कलेक्शन होगा उसको फिजिकल एड्रेस स्पेस बोलेंगे। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से लॉजिकल एड्रेसेस फिजिकल एड्रेसेस पर मैप होते हैं, मैप करने की जरूरत ही क्यों पड़ रही है, क्योंकि हमने कुछ इस तरीके से मेमोरी ऑफ मेमोरी हायरार्की के सिस्टम को इम्प्लीमेंट कर रखा है ताकि सिस्टम की परफॉर्मेंस को इंक्रीज किया जा सके। तो आज के लेक्चर में हम लोग इतना ही पढ़ते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे बेसिकली आगे की चीजें कि बेसिकली ये जो पार्टीशन बने हैं रैम के अंदर ये किस तरीके से बनाए जाते हैं, कंटिग्युअस मेमोरी लोकेशन क्या है, नॉन कंटिग्युअस मेमोरी लोकेशन क्या है, कंटिग्युअस के पार्ट में बेसिकली फिक्स्ड एलोकेशन क्या है और वेरिएबल साइज एलोकेशन क्या है, ये सारी की सारी चीजें नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। थैंक यू।